जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सबका हमारे चैनल आप सबका स्वागत है हमारे चैनल पंडित ज्ञान में। घर में रखे इस पक्षी का एक पंख रातों रात बना देगा करोड़पति। आइए जानते हैं इसके बारे में। हर किसी का सपना होता है कि वो बड़ा होकर खूब पैसे कमाए, इन पैसों से उनके घर वार की स्थिति सुधर जाए और जीवन में कभी भी मुसीबत ना आए और ऐसे दिन भी ना देखना पड़े। लेकिन हमेशा इसका उल्टा होता है। हम मेहनत तो खूब करते हैं लेकिन उसके मुताबिक हमको पैसा नहीं मिल पाता है। अगर मिलता भी है तो जेब में रुक नहीं पाता। सब कुछ होते हुए भी हमारा हाथ खाली ही रह जाता है। हम दिन रात इसका तोड़ निकालने में लगे रहते हैं कि हमारी जेब में पैसा रुके तो कैसे रुके। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस समस्या का तोड़ एक पक्षी के पास है। अगर आपको उस पक्षी का पंख मिल जाए तो मानिए कि आपके अच्छे दिन शुरू हो गए। एक ऐसा पक्षी जिसकी खूबसूरती के सभी कायल हैं। उसके गुणों का बखान सुनना सभी को बहुत ही पसंद है, लेकिन इसे देखने का ख्वाब शायद ही किसी का पूरा हुआ हो। जिसने भी इस पक्षी की दर्शन कर लिए समझो उनके कष्ट खत्म हो गए। सुनने में ये बहुत ही अजीब लग रहा होगा, लेकिन इस पक्षी की कीमत 25 लाख रुपए है। बात हो रही है सुरखम पक्षी की। अक्सर आपने लोगों को तंत्र के रूप में कहते सुना होगा कि क्या तुम्हारे सुरखाब के पर लगे हैं। ये वही सुरखा पक्षी है। सुरखा पक्षी को कुबेर का आशीर्वाद प्राप्त है। जो इसके साक्षात दर्शन करता है उसके घर में कभी भी कंगाली नहीं आती है। सुरखाब का पंख जिस घर में रखा हो उस घर में धन धान्य और सुख भरपूर रहता है। घर से दरिद्रता हमेशा के लिए दूर हो जाती है। अगर आपका व्यवसाय ठीक नहीं चल रहा है तो भी इसका एक पंखा आपको रातों रात करोड़पति बना सकता है। आपकी दुकान हो या प्रतिष्ठान, तिजोरी के नीचे पंख को रखने से माता लक्ष्मी का वास हो जाता है, ऐसा लोगों का मानना है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी समस्या का समाधान चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल पंडित ज्ञान को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।